एक ऐसी पोटली जिसे जादुई पोटली भी बोलते हैं, क्योंकि इस पोटली से आपकी ढेर सारी बीमारियां दूर हो जाती है। चाहे आपको सर्दी है, खांसी है, छाती बंद है या ऑक्सीजन की दिक्कत है, इस पोटली के जरिए आप ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक सूती कपड़ा ले लेना है और उसमें कुछ टुकड़े कपूर के डाल देने हैं। उसके बाद अजवाइन डालनी है, फिर उसमें 4-5 लौंग डाल के ऊपर से थोड़ा सा और कपूर ऐड कर देना है। उसके बाद उसे बांध कर एक पोटली बना लेनी है और उसके बाद आपको टाइम टू टाइम इसे सूंघते रहना है। ये जो थाईलैंड में टाइगर बाम मिलते हैं ना, उससे भी असरदार है और आप इसे आजमा कर देखो, आप खुद कहोगे कि ये कमाल की चीज आपने